आज की वीडियो में बात करते हैं हम दोस्तों यहाँ पर फ्लूमोंट एलसी किड सिरप के बारे में, जो कि अरिस्टो कंपनी द्वारा बनाई जाती है, जो 60 ml की आती है। ये दोस्तों एक एंटी एलर्जिक मेडिसिन होती है, जिसका यूज आप ठंड लगना, नाक बहना, छींके आना या फिर किसी को जुकाम वगैरह होना, तो उस कंडीशन में दोस्तों इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये बेसिकली आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पे 100 रुपए के बीच में मिल जाएगी दोस्तों। अगर मैं कंटेंट की बात करूं तो इसमें आपके दो साल्ट होते हैं। एक तो होता है मोन्टिलुकास्ट, आता है आपका 4 mg में, और एक होता है इसमें लिवोसिट्राजिन, जो कि आपका 2.5 mg में होता है। अगर दोस्तों इसके डोज की बात करें तो ये डिपेंड करता है बच्चे की कंडीशन के ऊपर और उसके वेट के ऊपर।